एक कबूतर ने अंगूर के पेड़ पर एक घोंसला बनाया था। उसके घोंसले में उसके बच्चे थे, वो उन्हें बहुत प्यार करती थी। एक दिन एक तोता आता है और उसी पेड़ पर अपना घोंसला बनाकर रहने लगता है। उसके पास कुछ अंडे थे। कबूतर एक दिन दाना लेने के लिए जाती है, तभी अचानक बहुत तेज बारिश होती है और तेज हवा चलने लगती है। तोता तुरंत कबूतर के बच्चों के पास आता है और उसके बच्चों को अपने पंखों में छिपा लेता है, लेकिन तेज हवा से तोते का घोंसला और अंडे जमीन पर गिरकर फूट जाते हैं। जब कबूतर वापस आता है तो तोता सारी बात बताता है। कबूतर को तोते के लिए बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगता है। लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।